सब्सक्राइब करें बबलू बर्ड्स इन्फॉर्मेशन चैनल को और दबाइए इस बेल आइकन को ताकि आपको मेरी वीडियोस मिलें सबसे पहले। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे और आपके बर्ड्स भी खैरियत से होंगे। तो भाई जिन्होंने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जैसे उनसे कोई भी मैं बर्ड्स के मुतालिक वीडियो अपलोड करूँ तो वो उनसे मिस ना हो। तो भाई दोस्तों को मैंने सॉल्ट का तो बताया था कोर्स, तो अभी मैं ORS का कोर्स मैंने उस वीडियो में कहा था कि भाई मैं बताऊंगा, तो आज मैं उस ORS के कोर्स की वीडियो आपके लिए लाया हूं। तो आप ये देख सकते हैं, इसका मैंने पहले भी एक दफ़ा रिव्यू बनाया था ORS वायरासोल का। आप जाके मेरे चैनल पे देख सकते हैं। इसकी जो है वीडियो पड़ी है दूसरी भी, पर वो यूजेस की नहीं है, वो ऐसे ही नॉर्मल है। उसमें से मैंने बताया था कि आप ये यूज़ करवाएं, तो आज हम ये प्रैक्टिकली इसको हम यूज़ करेंगे ORS को। तो भाई ORS को यूज़ कैसे करें, इसमें 1 लीटर में 1 साशे डलेगा। ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाएगा। ये इनकी नमकियात, इनका जो है डायरिया सिस्टम, कोई भी इनको मसला होगा चाइल्ड्स और अडल्ट्स में, तो वो डायरिया का या डिहाइड्रेशन का या नमकियात का कमी का, तो वो ये हल कर देगा 100%। तो आप ये यूज़ करवाएं बर्ड्स को। आप 3 दिन भी कोर्स करवा सकते हैं, ये कोर्स आप 1 दिन भी करवा सकते हैं। तो चलें आपको बताते हैं कि कैसे इसका कोर्स करवाना है। तो सबसे पहले आपको ऐसा बाउल चाहिए, ठीक है। वो ये तकरीबन 1 लीटर है। 1 लीटर में 1 साशे डलेगा, 1 लीटर में 1 साशे डलेगा, ये मैं बार बार बता रहा हूँ। तो ORS को हमने ओपन कर लिया है, तो इसको इसमें हमें डालना है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, ये वाइट कलर का पाउडर होता है, ठीक है। 1 लीटर में 1 साशे। एक लीटर में 1 साशे आपको देना है ORS का। इसको आपको पहले खाली बाउल में डालना है, पानी वाले बाउल में नहीं डालना, और नॉर्मल वाटर हो, इतना ना ज़्यादा गर्म हो ना ठंडा हो, नॉर्मल वाटर होगा तो वो बेटर है। ये 24 घंटे आप सिर्फ इसको यूज़ करवा सकते हैं। इसके बैग पे लिखा हुआ है, या आप देखें मेथड ऑफ यूजेस में, टेक 1 लीटर एंड 4 ग्लास ईच, इट क्लीनली ड्रिंक्ड वाटर इन कंटेनर, पुट एंटायर कंटेनर ORS sachet in it, or once prepared ORS solution should be used within 24 hours after the 24 hour prepare new। तो ये 24 घंटे तक आपकी चलेगी, उसके बाद आपको नहीं बनानी पड़ेगी ORS। ये मैं तो ऑरेंज फ्लेवर में लाया हूँ, इसमें बहुत सारे आपको फ्लेवर्स वहाँ पे मेडिकल स्टोर पे मिल जाएंगे। तो ये खाली हो गई है, ठीक है। आप ये देखें, मैंने ORS सारा इसमें ये देखें पाउडर डाल दिया, ठीक है। तो अभी इसमें हम वाटर डालेंगे, पानी डालेंगे पूरा 1 लीटर, तो वो भी आपको मैं दिखाता हूँ। पानी 1 लीटर मैं डालूँगा। एक मेरा दूसरा बाउल है जो 1 लीटर का बना हुआ है, स्पेशली मेडिसिन्स के लिए मैं बाउल अलग रखता हूँ बनाने के लिए। तो आप देख सकते हैं, या मैं इसमें 1 लीटर पूरा पानी डाल रहा हूँ। ये जो इसकी लकीर है, तकरीबन इस लकीर तक ये 1 लीटर कंप्लीट हो जाता है। तो ये कंप्लीट हो चुका है। अभी आपको इसको मिक्सचर करना है, जैसे ये अच्छी तरह ORS का पानी हल हो जाए। ये ORS की खुशबू आना स्टार्ट हो चुकी है, ऑरेंज फ्लेवर की। तो ये था प्रैक्टिकली जो है ORS का डेमो। तो आप ये यूज़ करवाएं, मैं भी यूज़ करवाता हूँ, तो आपको आगे भी दिखाते हैं कि बर्ड्स कितना शौक़ से पीते हैं। तो चलें चलते हैं। देख सकते हैं ये बर्ड्स आ चुके हैं ORS का पानी पीने के लिए। आप देख रहे हैं ये पानी पी रहे हैं बिल्कुल।
तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।